तो हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप 2023 में रेडमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों यदि आप रेडमी का कोई भी फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो आ रहा है या आपका स्पीकर फट गया है, तो मैं आपको इस वीडियो में 3 ऐसे सेटिंग बताऊँगा जिसको आपको करना है। उसके बाद आपका रेडमी फ़ोन का आवाज़ बहुत ही फास्ट देगा। आपका स्पीकर कितना भी फटा हो, चाहे आपका आवाज़ कितना भी स्लो आ रहा हो, बस आपको 3 सेटिंग अप्लाई करना। उसके बाद आपका रेडमी फ़ोन का आवाज़ ठीक हो जाएगा, बहुत ही क्लियर देगा और बहुत ही फास्ट देगा। 100% गारंटी के साथ कहता हूँ ये वर्किंग सेटिंग है। तो यदि आप भी रेडमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस इस सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले आपको आ जाए फ़ोन के सेटिंग में। फ़ोन के सेटिंग में आने बाद सबसे पहले आपको सर्च में लिखना है यहाँ पर मोनो ऑडियो। आपको फर्स्ट सेटिंग करना है तो आपको यहाँ पर मोनो ऑडियो सर्च कर देना है। यहाँ पर आपको मोनो ऑडियो लिखने के बाद आपको उसमें आ जाना। चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो में आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर मोनो ऑडियो का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा। यह आपके मोबाइल की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका रेडमी फ़ोन का आवाज़ बहुत ही फास्ट देगा और बहुत ही क्लीन देगा। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। तो फर्स्ट सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आ जाना। अब आपको सेकेंड सेटिंग करना है। इसके लिए आपको आने पर फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। साउंड एंड वाइब्रेशन में आने के बाद यहाँ पर आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल, अलार्म, नोटिफिकेशन, रिंगटोन को सभी को फुल कर देना है। यहाँ से भी कम हो जाता है तो आपका रेडमी फ़ोन का आवाज़ बहुत ही स्लो आने लगता है। तो इसे भी आपको फुल कर देना है। इन चारों को आपको फुल कर देना है। तो इस सेटिंग को करने के बाद अब आपको बैक आना। अब आपको लास्ट सेटिंग करना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग। इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन में। तो यहाँ पर आपको सर्च कर देना है डेवलपर ऑप्शन। उसके बाद आपको डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। डेवलपर ऑप्शन में आने के बाद आपको डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करके स्लाइड करके नीचे आना है। पर नीचे आने के बाद एक सेटिंग दिया होता है पर मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। या इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम या डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम आपके फ़ोन में लिखा होगा। तो इसे आपको ऑन कर देना है। यह आपके मोबाइल की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। यह सेटिंग बंद होता है, लेकिन जब आप डेवलपर ऑप्शन को इनेबल करेंगे तो इसको आप ऑन करके आप रेडमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। इस सेटिंग को ऑन करेंगे तो आपका आवाज़ बहुत ही तेज़ आने लगेगा। आपका रेडमी फ़ोन कितना भी स्लो आवाज़ दे रहा हो, बस आपको इस सेटिंग को ऑन कर देना है। उसके बाद आपका रेडमी फ़ोन का स्लो आवाज़ आना बंद हो जाएगा, बहुत ही फास्ट देगा। तो यह 3 सेटिंग करके आप रेडमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। और आप अपन मोबाइल के स्पीकर को एक बार अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा, जो भी डस्ट वगैरह होगा हट जाएगा। इससे भी आपका आवाज़ फास्ट देने लगेगा। दोस्तों यदि आप रेडमी फ़ोन को 2023 में फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो मैंने उस पर भी वीडियो बनाया, आई कार्ड एंड स्क्रीन पर दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे इन्फॉर्मेशन और नॉलेजेबल वीडियो को मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।